दोस्तों ये ज्योति कंपनी का मशीन है, आप देख सकते हो। इसको हम ऑन करके चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों इसकी स्पीड कम हो चुकी है और ये स्लो चल रहा है और इसका जो वायरिंग जल जाने का खुशबू आता हैगा। तो हम इसको खोल के चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है इसमें।